500 साल बाद बन रहा है केदार योग। इन राशियों की चमकेगी किस्मत। हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं ये केदार योग कब बन रहा है। ज्योतिषी शास्त्र के अनुसार करीब 500 साल बाद 23 अप्रैल को ग्रह की चाल से केदार योग बनने जा रहा है और इन 3 भाग्यशाली राशियों पर होगा ये केदार योग। पहली भाग्यशाली राशि है मेष राशि। मेष राशि वालों को आकस्मिक धन लाभ होगा, यानी अचानक धन लाभ होगा। मान सम्मान में वृद्धि होगी। यदि नए काम की शुरुआत के बारे में सोच रही हैं तो यह समय आपके लिए बेहद ही शुभ फलदायी होगा। दूसरी भाग्यशाली राशि सिंह राशि है। केदार योग इस राशि वालों को अनुकूल परिणाम देगा। पार्टनरशिप में लाभ हो सकता है। बेरोजगारों को भी इस समय नौकरी मिल सकती है, यानी नौकरी की समस्या आपकी सुलझने वाली है। तीसरी भाग्यशाली राशि है धनु राशि। इस दौरान आपकी आमदनी में वृद्धि होने की संभावना है। जीवन साथी के साथ रिश्ते मजबूत होंगे। इसके साथ ही आपके घर में जो परेशानियां चल रही थी उन सभी का समाधान धीरे धीरे होगा। जय मां लक्ष्मी की कृपा।